Hello friends, and welcome to my YouTube channel, Viewpoint with Sadhu. So friends, I would request all of you to support the channel by liking, subscribing, and sharing it forward, along with commenting, since the name of the channel is Viewpoint with Sadhu, but then we pleasantly agree to disagree. So I shall be looking forward to meet all of you on the other side of it. We shall be covering geopolitics, politics, sports, and anything and everything that is burning internationally or nationally. So once again, thank you very much for watching Viewpoint with Sajal. Stay safe, take care. Don't forget to like, comment, and subscribe. Minister name, whatever, like before this, what the... Mani Baba. Oh, whatever. But I'm happy with Modi government. Yes. You're happy, you're working in a... I'm sorry, you're working with private sector? I am working with private sector and banking sector, and there is no problem at all. So I am very much happy with Modi. But aap ye nahi dekh rahe hain ki jo abhi hamara budget aaya uske andar aap kyunki banking sector se hain. So actually there is no change in banking sector. And for the salary class there is nothing changed, so I am happy with that. But aapko ye nahi laga ki bahut sara criticism hua budget ko lekar. So you being from the banking sector, how do you see this? Actually nothing has changed, so I see equally, like earlier it was same, so yeah, I don't see any change in that. So I'm happy. You're happy? Yeah. You're living in Delhi? Yes. And are you getting jise kehte hain Kejriwal sahab free pani, bijli and everything? I don't believe in that. I pay electricity bill, I pay water bills, I pay everything. So I don't believe in any kind of free thing. So friends, let me tell you one thing. I mean, you know, the people, I mean, this is the change that has been brought in. And this is something which needs to be carried forward. Because free. तो मतलब ऐसा नहीं होता, जब हम पैदा होते हैं तब भी हम फ्री में पैदा नहीं होते हैं, जब हम मरते हैं, हम जाते हैं, तब भी हम फ्री में नहीं जाते हैं. तो आई रियली अप्रिशिएट द वे आई मीन शी हैज कन्वेड व्हाई फ्री, व्हाई एवरीथिंग फ्री. सो लेट मी जस्ट प्रोसीड फर्दर. ओके. सो नाउ आई हैव विद मी अगेन somebody from the teaching sector, am I correct? आप teaching sector से हैं? कैसा लगा आपको ये जो ये 2014 से जो मोदी सरकार ने काम किया है, जिस भी विषय में काम किया हो, जिस भी स्ट्रीम में काम किया हो, आपके क्या ओपिनियंस हैं, आपके क्या व्यूज हैं? मोदी सरकार के आने के बाद से ही ये लगा कि हाँ, कोई हिंदुस्तान को संभालने वाला है. तो अभी तक तो ये लग रहा था कि पता नहीं हम लोग विदेशियों के हाथ बिकते चले जा रहे हैं, हिंदुस्तान में क्या बचेगा और क्या हम लोग देखेंगे. ये आपने मेरे ख्याल से, अगर आप जो ये बात कर रही हैं, तो क्या आप ये रेफर एंटोनिया माइनो को कर रही हैं, सोनिया गांधी को? अब ये तो समय बताएगा कि वो कहाँ पे रहेंगी, हिंदुस्तान में या विदेश. पर आपको ये पता होगा कि तीनों जने, माँ बेटे और बहन तीनों, और साथ में रॉबर्ट वाड्रा, ये चारों लोग बेल पे बाहर. हाँ, जो जैसी करनी वैसी भरनी, अभी तो आगे देखो क्या होता है. आप आगे क्या देखती हैं, हिंदुस्तान किस तरफ जा रहा है, हमारा देश किस तरफ जा रहा है? क्योंकि बहुत सारी चीजें हर वक्त कहा जाती हैं, हमारे आर्मी चीफ को गली का गुंडा बुलाया जाता है, हमारे जो फौज का जो अदम्य साहस है उसके ऊपर भी बहुत सारी बातें की जाती हैं, जो कि सपोर्ट करती हैं नैरेटिव जो चाइना या पाकिस्तान जो इसको ड्रॉ करता है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहिए? है कि जब से ये मोदी सरकार आई है तब से ही सेना का थोड़ा सा मनोबल ऊपर उठा है, और थोड़ा क्या इसका कहना चाहिए कि इतना उठा है कि जो बॉर्डर पे आउटसाइडर्स हैं, मतलब जैसे लाइक पाकिस्तान है, चीन है, ये सब इतने बौखलाए हुए हैं कि हिंदुस्तान के अंदर आंदोलन पे आंदोलन, किस तरह से आंदोलन करवाएं, किस तरह से यहाँ पर गृह युद्ध छिड़वाएं, इसमें लग जाए, और ये सब मोदी सरकार की ही वजह से है. तो मुझे ऐसा लगता है कि आप इस बारे में भी अपना कोई राय देना चाहेंगी, क्योंकि हमारे यहाँ देश के अंदर
लिबरल्स भी हैं जो लुटियंस में रहते हैं, जिनके न्यूज़ चैनल्स भी हैं, और वो एक ही लाइन टो करते चलते हैं, सिवाय मतलब आप किसी पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के लिए किसी को अपोज कर सकते हो, लेकिन वो देश को भी अपोज करने लगे। ये तो उनकी शुरू से नियत रही है, जिसके हाथ से खाना जाएगा खराब होगा, मतलब जो अभी तक लूटते चले आए हैं और वो इतना नहीं कर पाएंगे, तो नेचुरल है कि जितना उनसे हो सकेगा वो भरपूर आखिर तक कोशिश तो करेंगे, कि नहीं मिल रहा है तो लुटका। गलवान के अंदर हमने ये सुना था कि राहुल गांधी, कांग्रेस और विपक्ष ने और बहुत सारे लेफ्ट के लोगों ने ये पब्लिसिटी करी थी कि हमारे जवान शहीद हो गए, और वो ये नहीं बता रहे थे कि चाइना के कितने जवान शहीद हुए। तो ये भी एक, और राफेल के बारे में भी उन लोगों ने बहुत सारी अनाप शनाप मतलब अनर्गल बातें करी। इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं? क्या आप ये मानती हैं कि देश आज की डेट में जिस नेतृत्व के हाथों में है सुरक्षित है? बिल्कुल सुरक्षित है, 100% सुरक्षित है, और यही चाहेंगे कि यही गवर्नमेंट आगे चलती रहे, जिससे कि हम लोग कम से कम ये लगे कि हम हिंदुस्तानी हैं। कमलेश ये बात करते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश के चुनाव चल रहे हैं, तो अभी पहले चरण का चुनाव होके चुका है जो 58 सीटों पे था फेस वन। वोटिंग परसेंटेज जो है वो थोड़ी सी 2-3% कम हुई है, लेकिन उसका हम मतलब बड़े बड़े विश्लेषक जो है वो ये अनुमान लगा रहे हैं कि जाट जो है, जो हिंदी हार्टलैंड गन्ना बेल्ट जो है, वो वहां से जाट जो है वो बीजेपी की तरफ आ गए हैं। आप उत्तर प्रदेश, क्योंकि आप खुद भी उत्तर प्रदेश से आती हैं, आप उसी मिट्टी में पैदा हुई हैं, पली हैं, बड़ी हुई हैं, तो आप क्या, आपको क्या अनुमान है आपका कि वहां पर जो योगी गवर्नमेंट जो है, योगी वाकई उपयोगी है या योगी व्यर्थ है? ऐसा जैसा कि ये तो चुनाव की अभी वो चल रहा है, चुनाव की वजह से कि इस गवर्नमेंट को हटाना है, अदरवाइज किसी से भी, किसी लेडीज लड़कियां जो निकल रही हैं उनसे पूछो जाते हैं कि कितना सुरक्षित है। पहले घर से बाहर निकल नहीं सकते थे, और अब यह है कि आराम से वॉक कर सकते हैं वहाँ पर, ऐसा कोई भी डर नहीं है। अच्छा, ये हमें मेरठ और बदाना की बेल्ट में भी, बदायूं की बेल्ट में भी हमें दिखा, और पहले ये था कि अब अखिलेश यादव ये कहते हैं कि हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, तो मेरा ख्याल 300 यूनिट बिजली तो फ्री आप जब देंगे, जब आप अपनी सरकार में सत्ता में जब आप थे तो बिजली दे पाते, आपका क्या कहना है इस पे? ऐसा है, उन्हें किसी भी कीमत पे गद्दी चाहिए, किसी भी कीमत पे, अब वो चाहे फ्री में उनका अनाउंसमेंट करें या कुछ करें, एक बार बस उनकी पावर हाथ में आ जाए वो ये चाह रहे हैं, और उन्हें पता है कि वो आ पाएंगे नहीं, इसलिए अनाप शनाप वो बोलते चले जा रहे हैं कि ये फ्री में देंगे, वो फ्री में देंगे, जब वो आएंगे ही नहीं, आ ही नहीं पाएंगे तो देंगे क्या। मैम, हमने नाम सुना है कई, जैसे कहते हैं जो बदमाश गैंग जो ऑपरेट करा करते थे वेस्टर्न यूपी में, गोरखपुर की साइड भी, जिसमें मुख्तार का भी नाम था, अंसारियों के भी नाम था, इन सब का था, तो इन लोगों को योगी जी ने अंदर जेल में रखा हुआ है जो भी है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? ऐसा है कि हिंदुस्तान में इन लोगों के ऊपर कोई हाथ नहीं डाल सकता था, अब वो अंदर गए हैं तो इसके मतलब वो कितने भयंकर काम किए हैं उन लोगों ने, कि जो कानून के वजह से अंदर गए हैं और कुछ कर नहीं पा रहे हैं, नहीं तो कोई इनके ऊपर हाथ नहीं डाल सकता था अभी तक। तो मैं कुल मिला के ये मानूं कि आप इस बारे में समर्थ हैं, क्योंकि आप पैदा भी वहीं हुई, आपका बचपन भी उत्तर प्रदेश कानपुर से आप आती हैं, वहीं बीता, आपको अपने बचपन की यादें भी होंगी, तब में और आज में आपको क्या अंतर लगा? ऐसा है, अब इनके आने के बाद से ये पता लगा है कि क्या डिफरेंस है भ्रष्टाचार में, बहुत ज़्यादा, जो पहले इतना भ्रष्ट हो चुका था कि ये एक लाइफ का हिस्सा बन गया था, अब लग रहा है कि हाँ ये भी ख़त्म हो सकता है अगर हम चाहें तो। तो चाहेगा कौन, चाहेगा तो मतदाता ना, अब धीरे धीरे देखेगा इंसान वो भी कि कौन कैसा है, उसको तो भी दिखाई दे रहा है। आज से पहले मतदाता जागा नहीं था क्या? इसके पहले से हमें लगता है कि नहीं जागा था,
या कुछ गलत फहमियों में था या और कुछ भी कहा जा सकता है। ये मुस्लिम समाज के बारे में बड़ी बातें हो रही हैं, ये हिजाब के ऊपर भी बहुत सारी बातें हो रही हैं, जबकि किसी भी हिंदू नेता ने, किसी भी देश के किसी भी नेता ने हिजाब को क्रिटिसाइज नहीं किया, बस ये कहा है कि स्कूल के अंदर यूनिफॉर्म एक होनी चाहिए। आप किसी भी धर्म मजहब जाति से आते हो, इसके ऊपर आप क्या कहना चाहती हैं, क्योंकि आप खुद एक टीचर रही हैं और आपके स्कूल में आपकी कक्षा के अंदर भी अगर आधे बच्चे हिजाब पहन के बैठे हैं, आधे बच्चे भगवा पहन के बैठे हैं, उस क्लास का माहौल क्या पढ़ाई के लिए बिल्कुल जायज रहेगा? ऐसा है, पहले भी कुछ टाइम कुछ ऐसे हुआ करती थी लड़कियां जो हिजाब पहन के आती थी, लेकिन वो गेट के पास एक रूम होता था, वहाँ पे सबके हिजाब टंग जाते थे, गेट के अंदर घुसते ही कुछ उनकी संख्या बहुत कम होती थी, मतलब जैसे 8 या 10 पूरे स्कूल में, और वहाँ टांग के तब वो बाहर निकलती थी और वो अपने को ज़्यादा स्मार्ट समझती थी कि हम अब बराबर से। नहीं देखिए, हमारा संविधान भी कहता है कि सारे धर्म जाति प्रांत सब एक हैं, लेकिन हाँ ठीक है, ये बात से मैं आपके बिल्कुल अग्री करता हूँ कि ठीक है, आप अगर हिजाब पहन के आते हैं, आप आइए, स्कूल के अंदर आपको ये फैसिलिटी दी गई कि आप अपने चेंजिंग रूम में, गर्ल्स रूम में आप अपना हिजाब उतार दीजिए और क्लास के अंदर कम से कम एक समान होकर बैठे, क्या आप इस बात से अग्री करती हैं? बिल्कुल करते हैं, ये होना चाहिए ऐसा कि अगर कोई सड़क पे अपने को छुपर्दा करना चाहता है तो वो करे, लेकिन वो कॉन्फिडेंस आ ही नहीं सकता है, अगर इस तरह से करना है तो फिर वही हो गया कि मुस्लिम के स्कूल अलग हैं, हिंदुओं के स्कूल अलग हैं, ये सब बन जाएगा, फिर वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी कि स्कूल में एक तरह का, एक धर्म, किसी भी विशेष धर्म का कोई प्रेयर नहीं होगी, किसी विशेष धर्म की कोई पूजा पाठ नहीं होगी। नहीं तो इसके अंदर तो फिर ये भी है ना कि जैसे अगर हम ये बात करते हैं कि देखिए, इसके कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा पीछे लेके जाऊंगा, जब हमारा देश विभाजित हुआ था 47 में, तो वो धर्म के आधार पे हुआ, वो धर्म के आधार पे हुआ था, तो उसके अंदर क्लियर ये था कि मुसलमान पाकिस्तान में जाएंगे, हिंदू यहाँ रहेंगे, उसके बाद भी मुसलमान यहाँ पर हैं और आज की डेट में 20% उनकी, लगभग 20% की संख्या है। उस अब अगर आज की डेट में अगर वो बहुसंख्यक समाज के साथ या मुख्य धारा में अगर आके नहीं चलना चाहते या उनको कोई इस तरह की परेशानी होती है, तो इसके ऊपर क्या कहना चाहिए? अब क्या हम उनको ये कहें कि भैया तुम चले जाओ पाकिस्तान, या तुम बांग्लादेश चले जाओ, या तुम कहीं चले जाओ? मेरे ख्याल से वो भी कहना ठीक नहीं होगा, लेकिन सेम टाइम पे उनको ये भी समझना चाहिए कि देश का जो संविधान है उसका पालन करना भी अनिवार्य है। बिल्कुल अनिवार्य होना चाहिए, वो हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान के ही, उनको मन में पूरा हिंदुस्तानी बन के ही रहना चाहिए कि वो हिंदुस्तान में रुके हैं, उन्हें हमारी चीज़ें पसंद आई हैं हिंदुस्तान में, इसलिए जिनको नहीं पसंद आई है, जिनको ज़्यादा कट्टरपंथी हैं, वो उन्होंने अपना अलग छोड़ दिया। मैम जाते जाते सिर्फ आखिरी आपसे एक सवाल ये करना चाहूँगा कि राहुल गांधी कहते हैं हिंदुत्व और हिंदुत्व अलग अलग है और वो डायरेक्टली हिंदुत्व को आतंकवाद से जोड़ने की कोशिश करते हैं, हालांकि हिम्मत नहीं है उनकी कि ये बात वो आकर किसी चैनल पे बोल दें, तो हिंदुत्व और हिंदुत्व को आप कैसे देखते हैं? ऐसा है, राहुल गांधी बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, राहुल गांधी के बारे में तो उनको जिस तरह से जैसा वो उनका काकस घुमा देता है। मैम 50 की उम्र पार कर चुके हैं, आप उनको बच्चा बुला रही हैं? वो 50 साल के बच्चे ही है, वो स्वयं काकस ग्रुप में ही घूम रहे हैं। तो कल को अगर वो किसी तरह से जोड़ तोड़ कर देश के प्रधानमंत्री बन गए तो हमारा देश कितना सुरक्षित रहेगा? असंभव है, बिल्कुल ही असंभव है, और वो है, इसी वजह से बाकी लोग आगे अच्छे वो कर रहे हैं, वो मौका दे रहे हैं। कोई आया? बहुत बहुत धन्यवाद, आपने टाइम दिया हमें। और दोस्तों, मैं सजल सक्सेना, आई विल बी साइनिंग आउट फॉर नाउ, एंड दीज वर यू नो द अपडेट्स, द रियल टाइम अपडेट्स दैट आई टुक। आई मीन देयर इज अ बॉनफायर हैपनिंग एंड इट्स लॉट ऑफ स्मोक कमिंग इनटू माय ईयर्स, और यू कैन सी दिस वीडियो ऑन माय यूट्यूब चैनल व्यू पॉइंट विद सजल, एंड आई शैल बी गेटिंग अलॉन्ग ऑन द अदर साइड वंस अगेन। स्टे सेफ, गॉड ब्लेस यू ऑल।